अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज मी काशुमार। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज मेरे पास मेन्यू में है फुल चिकन सजी, राइस है, अंडे है, उसके साथ लहसुन भी है साथ में, और मिर्ची है, और दही भी है, कोल्ड ड्रिंक्स भी है साथ में। तो गाइस शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह वाला बरकतुल्लाह। ये लहसुन है, ये चिकन है।
Nanti Farah kayak video sekarang sih. गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, गुड बाय।